इंडोनेशिया रे भयंकर भूकंप झटका। आज सकाळे एक भयंकर भूमिकंप रे इंडोनेशिया थरी उठिछि। सुलावेसी अंचलर मिनाहासा उपद्वीप में भूमिकंप होइछि, जहार तीव्रता 6.3 रही। जर्मन रिसर्च सेंटर फॉर जियो साइंस अनुसार सकाळ 2:20 होइतिबा भूमिकंपर केन्द्रस्थल 147 किलोमीटर गभीरतार चिन्हट कराଯାଇଛି। तेबे गत 3 मास मध्य इंडोनेशिया रे अनेक थर भूकंप झटका अनुभूत होइछि। 2 दिन पूर्व मध्य इंडोनेशिया रे सेराम रे एक भूकंप होइतला। तीव्रता रिक्टर स्केल 5.5 माप करा, जार केन्द्रस्थली पाखापाखि 244 किलोमीटर होता। सेपरि 23 मे आसथिबा भूकंपर तीव्रता 5.9 रही। जुलाई रे इंडोनेशिया तानिम्बार द्वीपपुंजर उपकूल एक भूकंप होता, जार केन्द्रस्थल 98 किलोमीटर गभीरता रही। भूकंपर तीव्रता रिक्टर स्केल 6.7 माप करा। विश्वर सबुठारु अधिक भूकंप इंडोनेशिया, जापान और फिलिपाइन्स होता है। केवल इंडोनेशिया नुहे, जुलाई रे भारतर विभिन्न स्थान में भूकंप झटका अनुभूत होइछि। जुलाई 10 तारिख दिल्ली, एनसीआर, हरियाणार किछु स्थान में 4.4 तीव्रतार भूकंप अनुभूत होइतिला। रिपोर्ट दिनलिपि लाइव। दिनलिपि लाइव को एबे ही लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करंतु।